मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब। और मैं आ चुकी हूँ घर वापस। कल रात को हम 2:30 बजे आए थे, बस अभी 9 बजे 8 बजे हम सो के उठे हैं। 9 बजे 9:30 बजे मेरे हस्बैंड चले गए हैं। बाकी सब अभी आराम कर रहे हैं। बहुत थक चुके हैं और कोल्ड से बहुत बुरी हालत हो रखी है, खांसी बहुत हो रखी है मुझे भी। और बच्चे अभी सो रहे हैं और जिनके साथ हम गए थे वो हमारे साथ हमारे घर ही आ गए थे, क्योंकि रात को बहुत लेट हो गया था। तो चलिए अब उन्हें उठाते हैं और करते हैं घर के काम शुरू। पर कोल्ड की वजह से नहीं हो पा रहा है, जितना होगा उतना ही कर दूँगी मैं तो बस। तो चलिए फिर आपसे मिलते हैं थोड़ी देर में। बच्चे अभी सो रहे हैं, हम लोग अभी फ़ोन चला रहे थे, घर के काम अभी पड़े हुए हैं और बस अभी सोच रहे हैं कि क्या बनाएं ब्रेकफास्ट में, समझ में नहीं आ रहा। तो फ्रेंड डिसाइड हो गया है आलू के पराठे। तो चलिए आलू बॉईल कर लेते हैं। पता है ये आलू मैं नवरात्रों में लाई होंगी, मतलब लास्ट नवरात्रों में घर के पूरे। उसके बाद आलू इतने नहीं खाए हमने, क्योंकि नवरात्र में बहुत आलू हो जाते हैं ना, तो नहीं ये बच गए काफी। अब तो खराब भी होने लग गए हैं, बेकार। तो फ्रेंड्स आलू चढ़ा दिए हैं, जब तक हम थोड़ा लेट लेते हैं क्योंकि जुकाम से हो रहा है सिर में दर्द। तो चलिए फिर बनाते हैं, तब मिलेंगे आपसे। सभी बिस्तर उठा दिए हैं और बस अभी हमारा लगेज वगैरह यहाँ पे रात को ऐसे ही रख दिया था। बस अब इसे उठाते हैं, साफ सफाई करते हैं। हेडेक तो हो रहा है पर चलो सफाई तो करनी पड़ेगी। देखो अन्नी कहाँ से उड़ के कहाँ आ गई। तो फ्रेंड्स बिस्तर वगैरह उठा के वो सोफ़ा मैंने क्लीन कर दिया था, सामान उसके ऊपर से हटाने के बाद आलू ठंडे हो गए थे, बबीता ने उन्हें छील दिया था। मैंने फिर पराठे बनाने शुरू कर दिए कि चलो नाश्ता पानी हो जाएगा तो थोड़े से बेफिक्र हो जाएंगे। बस फिर इसके बाद नाश्ता पानी किया था और मूवी हम लोगों ने लगा ली थी, तो वही सारा दिन सीरीज़ हम देखते रहे, कुछ खास काम नहीं किया। फिर शाम को उठ के हम गए थे कहीं पे, वो मैं आपको अभी आगे वीडियो में दिखाती हूँ। पास में ही गए थे कि चलो थोड़ा सा बाहर हो जाते हैं। तो यहाँ हो रहे हैं हम लोग तैयार और ये जानवी है, इसका मैं बना रही हूँ हेयर स्टाइल।
भाई ये लड़की बड़ी नखरे वाली है, ऐसे मत करो, ऐसे मत करो, ये मत करो, वो मत करो, मेरे मुंह पे बाल आ रहे हैं, बुआ ऐसे मत करो। तो मैंने ना इसकी हेयर कटिंग ही कर दी। तो उस हेयर कटिंग की वीडियो को भी मैंने शूट किया है, तो वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो बताइएगा कि आपको कैसी लगी कटिंग। इसके बाल है तो अच्छे हैं पर ये केयर नहीं करती है। तो बस हेयर कटिंग की वीडियो। और हाँ फ्रेंड्स, मेरे पास ना हम लोग जब रेस्टोरेंट में खाना खाने गए थे एरोप्लेन वाले में, तो उसके साथ जो गेमिंग जोन था हमने वहाँ पे भी इंजॉय किया था, उसकी थोड़ी सी वीडियो। और जब हम दिल्ली वापस आ रहे थे तो हम रास्ते में एक मेले में रुके थे, उसकी भी क्लिपिंग है जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। तो प्लीज़ वीडियो को पूरी देखिए। हेलो फ्रेंड्स, देखो आज हम घर से आपको ये दिखाने के लिए लाए हैं। हेलो देखो, हमारे यहाँ ये बहुत अच्छा बनाया हुआ है ये। तो मैंने बोला चलो देख के आते हैं और फ़ोटो खिंचवा के आते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आइए आपको करीब से दिखाते हैं। फ्रेंड्स अंदर तो पता नहीं जाने देंगे कि नहीं, पर मैं जूम करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, डिशोरी फोटो खिंचवा रहे हैं। रात के बज रहे हैं 12:15 और हमने मंगवाया है स्विगी से दूध। करो अनबॉक्सिंग इसकी। चलो मम्मा करती हूँ। करो। देखो घर में ना दूध खत्म हो गया था और यहाँ शॉप्स कोई नहीं खुली हुई थी, तो ऑर्डर करके दूध मंगवाना पड़ा, क्योंकि हमें चाय भी नहीं है रात के 12 बजे। सीधा फाड़ दो ना, क्या करना है। जानवी अच्छे से फाड़ दे, क्यों उतार रही है? ये देखो अच्छे से करेगी अनबॉक्सिंग। तो ये शाबाश बेटा, बहुत। ये देखो दूध, ये मंगवाया दूध। जानवी दूध दिखा दे। ये देखो, चल भाई खड़ा हो, चाय बना। रात को दूध मंगवाने के बाद बस चाय बनाई, और जो सीरीज शुरू की थी वो ख़त्म होते होते सुबह के 4 बज गए। 4 बजे तक हम टीवी देखते रहे। देन उसके बाद 4:30-5 बजे कहीं हम सोए हैं। और बस ये फ़ोटोज़ हैं वहाँ की, मैंने आपके साथ शेयर की हैं। और ये मैं अपने हस्बैंड को बोली थी कुछ फ़ोटोज़ क्लिक कर दो, तो उन्होंने छोटी सी वीडियो क्लिपिंग ही बना दी। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आज की वीडियो में कुछ खास था नहीं, क्योंकि इतना शूट नहीं किया, सारा दिन मूवी देखते रहे। तो प्लीज़ अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। थैंक्स फ्रेंड्स। तो बस यहाँ पे चल रही थी फ़ोटो शूट। अंदर जाने का पता नहीं था जाने दे रहे, क्योंकि और भी लोग आ रहे थे तो वो ऐसे ही फ़ोटो खिंचा करके जा रहे थे, तो हम लोगों ने भी ऐसे ही कर दिया। देन उसके बाद हम लोग घर चले गए। और बस फिर यही था आज की वीडियो में। थैंक्स फ्रेंड्स।